उसने पकड़ा हुआ है। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे और आपको मेरी आवाज़ भी आ रही होगी। मैं थोड़ा गैप से बोली हूँ इसलिए कि पहले काफ़ी शोर था और वहाँ से सनसेट बहुत खूबसूरत लग रहा था। अभी मैं इस जगह पे आ गई हूँ कि अभी मेरे सामने है सूरज। यहाँ पे ये एक मंदिर के अंदर ये थोड़ा सा एरिया है जहाँ पे मैं खड़ी हूँ। बहुत खूबसूरत सनसेट, इतना बड़ा है, फील लाइक एग योक। और यहाँ से पानी भी कितना साफ पानी है। अभी तो बहुत शाम का टाइम है। अचानक से ऐसे ही हमारा आज संडे है तो प्रोग्राम बन गया कि चलें जी बच्चों को भी थोड़ी बाहर की हवा लगा दें। अब वैसे ही लॉकडाउन में आदत हो गई है घर में रहने की, तो दिल करता ही नहीं है बच्चों को भी लेके निकले। किस किस के साथ ऐसे मामलात हैं तो प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट्स में। अभी तो आगे जिधर मैं जाऊंगी उधर तो समुंदर काफ़ी नीचे होगा, हम लोग ऊपर ट्रैक बना हुआ उधर होंगे। इधर से पानी बिल्कुल पास है हमारे और बहुत साफ़ सुथरा है। दिन के टाइम पे यहाँ पे वीडियो बनाना मुश्किल है, बहुत रश होता है। ये ऊपर चंदा मामा भी आ गए। अभी आप थोड़ी ये सुकून वाली जो है ना आवाज़ें सुने, बहुत रिलैक्सिंग और बहुत मज़ा आता है इधर किनारे पे बैठ के आवाज़ सुनना। ये पानी की बंदा बहुत रिलैक्स फील करता है।
आहिस्ता आहिस्ता पानी आगे आ रहा है मेरे पाँव तक। ये बच्चे यहाँ पे अभी तक मज़े कर रहे हैं। अब मैं यहाँ पे आपसे लूँगी इजाज़त। आप देखिए अब वीडियो, हो सकता है आगे बोल भी पढ़ूँ, कोई पता नहीं है मेरा, लेकिन फ़िलहाल मैं चाहती हूँ कि आप भी सुकून से ये आवाज़ सुने। यहाँ पे काफ़ी गंदा पानी है, बहुत गंदा है। ये अंदर की जो जड़ी बूटियाँ वगैरह हैं वो सारी इसमें हैं, उधर भी, और ये सारा कुछ जो है ना ये समुंदर से निकला हुआ गंद है। पीछे भी और बिल्कुल इधर ऐसे और उस तरफ साफ है पानी। मैं आपको दिखाती हूँ। ये क्या चक्कर है मुझे नहीं पता। अब देखें यहाँ पे इधर ये गंद है और इधर ये बिल्कुल साफ़ है। ये क्रीज टाइप के लिए बना हुआ है, ये सारा गंदा है और ये सारा बिल्कुल साफ शफाफ। आगे स्टोन्स भी आपको नज़र आ रहे होंगे। दिन के टाइम यहाँ पे बैठने की भी जगह नहीं होती। ये बहुत सॉफ्ट है। रेत है तो सॉफ्ट ही होगी ना। नीचे ये रेत है, हम ना कह रही है बहुत सॉफ्ट है। ये सारा ये जो पत्ते हैं ये समुंदर से निकलते हैं, पता नहीं समुंदर के अंदर जड़ी बूटियाँ जो वो बाहर आ जाती हैं। देखिए कितने मज़े का है ना, यहाँ पे इतने मज़े के स्टोन्स हैं।
आगे इधर ये देखें, ये देखिए। क्योंकि ये भी सिटी के अंदर है, इसलिए मतलब मिक्स है, कहीं साफ है सैंडी है, कहीं स्टोन्स हैं और कहीं गंदा है। और ज़्यादातर जो इस तरह के एरिया सिटी में आते हैं ना, क्योंकि वो थोड़ा सिटी के अंदर आके मतलब क्या बोलो जजीरा टाइप बन जाते हैं। वो देखें कितना अंदर है, वो पहाड़ी है क्या बोलें। और फिर वो जो कार्नर्स होते हैं उधर सारा गंद इकट्ठा हो जाता है। तो आई होप आपको मेरी आज की ये वीडियो भी पसंद आई होगी। दो में याद रखिएगा और रिलैक्सिंग साउंड सुनिएगा। फिर इंशाल्लाह मिलूँगी एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।